आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद ब्रेड निकलेगा या साबुन? जिनको लगता है इसके अंदर ब्रेड निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में बी लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर साबुन है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में एस लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों ही ब्रेड था जिसका जवाब सहित कमेंट कीजिए।